हाय एवरीवन, दिस इज़ मी अली मिर्ज़ा। वेलकम बैक टू अवर चैनल लैपटॉप रिपेयर नाउ। जैसा कि आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं HP लैपटॉप में SSD एंड रैम इंस्टॉलेशन। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये रहा HP का लैपटॉप। ये रहे कोर i3 6 जनरेशन का ये लैपटॉप है। इसका हार्ड ड्राइव हो चुका है डेड, तो अब हम इसका हार्ड ड्राइव चेंज करेंगे। और इसमें रैम है 4 GB, तो हम इसका रैम भी 8 GB अपग्रेड करने वाले हैं। आज इस वीडियो में आपको बताया जाएगा स्टेप बाय स्टेप आपको कैसा ओपन करते हैं, कैसा क्लोज करते हैं, कैसा फिक्सिंग होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसका मॉडल नंबर HP 15BE012TU का मुझे मॉडल नंबर है। ये पेविलियन सीरीज है, ये 2017 का ये सीरीज है, मॉडल है ये। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसका निकाल देंगे बैटरी। आप देख सकते हैं हमने इसका निकाल दिया है बैटरी। इसके बाद हम इसके निकालेंगे स्क्रूज। अभी हम इसका DVD निकालेंगे इधर से। स्क्रूज के पूरे ओपन हो चुके हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसके स्क्रूज पूरे ओपन हो गए हैं। अभी हम इसका ओपन करेंगे बेस कवर। आपको बेसिकली यहाँ से थोड़ा उठा के यहाँ प्रेस करते हुए आपको थोड़ा स्क्रीन ओपन करने का है, पैनल ओपन करने के लिए। मैं अभी ये साइड से ओपन करूँगा, इसके कॉर्नर से। बेसिकली हम इसको प्रेस करेंगे अंदर, तो ये थोड़ा ओपन हो जाएगा। इसका आपको स्लोली आपको ये ओपन करने का रहेगा। उसके बाद में आपको ये बेसिकली इधर से भी ऐसे ही रहेगा, 3 साइड से ये ओपन करना रहेगा। इधर का भी ओपन हो चुका है। अभी हम इसको करेंगे वापस से फ्लैप डाउन। इसके बाद करेंगे हम इसका पैनल ओपन। थोड़ा मूवमेंट करते हुए आपको पैनल निकालना रहेगा। ये देखिए, पैनल इसका निकल चुका है। अभी हम इसमें इंस्टॉल करने वाले हैं 128 GB का SSD। SATA SSD है ये, 2.5 साइज इसका, और ये 8 GB रैम सैमसंग का। अभी हम इसको सबसे पहले इसका रैम निकालते हैं इसमें से। ये देख सकते हैं आप, ये रैम रहा इसका सैमसंग 8 GB DDR4। ये DDR4 सपोर्टिंग का है ये। अभी हम इसमें लगाएंगे नॉच में। ये नॉच रहेगा। जब भी आप ये रैम लगा रहे हैं नॉच में, तो थोड़ा ब्रश से आप क्लीन कर लीजिए, तो आपको डस्टिंग हो या कुछ भी रहा क्लियर हो जाएगा। अभी हम इसमें लगाएंगे नॉच में रैम। उसके बाद आपको बेसिकली क्या करना है, वो तो 2 साइड से फिंगर रख के आपको प्रेस करना है नीचे डाउन साइड। ये आपको लॉक हो गया है। इसके बाद में हम करेंगे इसका हार्ड ड्राइव चेंज। यहाँ पर छोटे छोटे 3 स्क्रूज रहेंगे, 1 2 3। तो आपको ये 3 स्क्रूज निकालना रहेगा इधर से। ये 3 स्क्रूज इसके निकल गए हैं। अभी हम इसका हार्ड ड्राइव निकालेंगे। से देख सकते हैं आप, जब भी आप हार्ड ड्राइव निकाल रहे हैं, कनेक्टर लगा हुआ रहेगा, तो आप इधर से प्रेस करके भी इसको पकड़ के आपको इसको मूवमेंट करके भी निकाल सकते हैं आप ये। तो हमने इसका हार्ड ड्राइव निकाल दिया है। अभी हम ये लैपटॉप को रखते हैं बाजू, हाथ में ले लेते हैं इसका हार्ड ड्राइव। ये देख सकते हैं पुराना वाला हार्ड ड्राइव है जो ख़राब हो चुका है, ये टोटली डेड हो चुका है। नो बूटेबल डिवाइस बोल के ऑप्शन दे रहा है, तो हम इसमें आज अपग्रेड कर रहे हैं हार्ड डिस्क से SSD। जब भी आप हार्ड डिस्क ओपन कर रहे हैं, तो इसके अलग अलग फ्रेम्स अलग अलग रहेंगे। तो आपको निकाल दिया तो फिर कहाँ से लगाना आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। तो आप जैसा एंगल से निकाल रहे हैं, ऐसे एंगल में था ये, तो ऐसे एंगल से आप वापस इसको लगा के उसको फिर वापस से ऐसे ही रखिए कि आपको डिस्टर्बेंस ना हो। अभी मैं इसका SSD ओपन करूँगा। अभी मैंने ये SSD इसमें 128 GB में मुझे एरेविक्स कंपनी का मिल रहा था, तो मैंने एरेविक्स का ऑर्डर किया है। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं आपको जो है सो सजेस्ट करूँगा कि आप जो आपको पसंद आ रहा है आप वो ऑर्डर करिए। उसके बाद आपको सेम कंडीशन में ऐसा ले लेने का है। उसके बाद आपको सेम एंगल पे लगाने का रहेगा आपको। उसके बाद में आपका ये लास्ट स्क्रू है, ये पूरा आपको बेसिकली फिट कर देने का रहेगा। ये हमारा SSD फिक्स हो चुका है। अगर आपको जो है सो किंगस्टन में चाहिए, क्रूशियल में चाहिए, तो मैं उसका लिंक भी आपको जो है सो
डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप उधर से क्लिक करके भी परचेस कर सकते हैं। अभी हमने इसको फिक्स कर दिया हूँ, इसका SSD कनेक्टर लगा के। अभी हम इसके वापस से इसके स्क्रूस लगाएंगे। ये फिक्स हो चुका है। तो प्रेजेंट अभी हम क्या करेंगे बोले तो इसको ओपन कंडीशन में ही जो है इसको ओपन करेंगे लैपटॉप को। तो एक बार हम रैम चेक कर लेंगे, ये रैम ओके है या नहीं है। ऑलमोस्ट 90% तो ये ओके ही रहेगा, फिर भी हम चांस नहीं लेना चाह रहे पूरा। अगर लैपटॉप फिट कर दिए बस, ये अगर आपको नहीं आया तो आप बेसिकली ऐसा भी आप चेक कर सकते हैं। सबसे पहले हम लगा देंगे इसको चार्जर। ये रहा चार्जर, हम इसको लगाने वाले हैं। चार्जर कनेक्ट कर दिया है हमने। अभी हम ये लैपटॉप ऑन कर रहे हैं। इसका बायस मेन्यू रहेगा F10 करके, तो आपको F10 प्रेस करते रहना है। आपको F10 प्रेस करते रहे तो आपको यहाँ पर बायस में आ गए। देखिए आप यहाँ पर आपको शो कर रहा है टोटल मेमोरी 12 GB यहाँ पे आपको शो कर रहा है ऑलरेडी। और यहाँ पर नीचे आपको SSD भी शो कर रहा है 128 GB का। चलिए ये अभी हम पैक करते हैं इसको। हम सबसे पहले ये लैपटॉप ऑफ़ कर देंगे। ये ऑफ़ हो चुका है, हमने इसका चार्जर भी डिस्कनेक्ट कर दिया है। अभी हम इसको वापस से पैक करेंगे। हम जो है इसका ये बैक कवर भी ले लिए हैं, पैकिंग सिस्टम। उसके बाद आपको जो है सो यहाँ से इसका बेस कवर इधर से रखने का है। हिंजेस की सेट से आपको पहले फिक्स करना है, उसके बाद आपको बेसिकली प्रेस कर देने का है। ये हो गया है। अभी हम इसका DVD लगाएंगे इधर से। हमने इसका DVD रख दिया है। 1 सेकेंड, अभी हम इसको चेक कर लेंगे इधर से। इसका कीबोर्ड का वही है, तो कीबोर्ड से यहाँ से कुछ भी आपको पूरा प्रॉपर फिक्स हो चुका है। अभी हमने चेक कर लिया प्रॉपर क्रॉस चेकिंग। उसके बाद हम फिर इसको फिक्स करेंगे, इसके स्क्रूस लगाएंगे। ये इसका हो चुका है पूरा फिक्स। ये रहा इसका बैटरी। आपको यहाँ से बैटरी रख के बेसिकली आपको अंदर प्रेस करना रहेगा। ये लॉक हो गया है बैटरी। एंड इसके ये रहे रबर्स। अभी हम इसके रबर्स भी लगा देंगे इधर से। ये पैक हो गया है। एंड ये सेकंड रबर, ये पैक हो गया है, आप देख सकते हैं। ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, कमेंट्स करें, जितना हो सका उतना शेयर करें फ्रेंड सर्कल में। अगली वीडियो में मिलते हैं।